तो चलो 3, 2, 1। गाइस कलर वही है व्हाइट, और हमने ट्रांसपेरेंट व्हाइट पीपीएफ कराई है, ट्रांसपेरेंट व्हाइट, कोई कलर चेंज नहीं कराया मैंने, ब्लैक कोई नहीं कराया। ये देखो भाई पीपीएफ के बाद जो चमक रही है, ये ऐसा लग रहा है कोई न्यू गाड़ी है। अब इस पे ना कोई स्क्रैच वगैरह नहीं लगेंगे, इसमें ना 1-2 स्क्रैच लगे थे, इसलिए भाई मैंने जल्दी से पीपीएफ करा ली। चलो अंदर से देखते हैं भाई। अंदर से भी एकदम डीप क्लीनिंग हो गई है देखो। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट मैंने डैश कैम भी लगवा लिया यहाँ पे, देखो ये डैश कैम लग गया, अब रिकॉर्ड होता रहेगा चलते हुए, क्योंकि सेफ्टी के लिए बहुत जरूरी है ना भाई। कभी गाड़ी का कोई आ जाता है, कभी गाड़ी का कोई आ जाता है, कभी एकदम से कोई बाइक लगा देता है, तो सेफ्टी के लिए डैश कैम हो गया गाड़ी में। मस्त लग रहा है बहुत दिनों के बाद गाड़ी देख के भाई। आज चलाएंगे इसको, पानी डालेंगे, पानी टिकेगा नहीं देखो, और शीशे पे भी ये देखो रुकेगा नहीं। तो यहाँ पे केक भी आ गया है।